आज मो बगा तो बाड़े अल मूर्ति बार आम आदमी केनो बार शादो ये है गजबाल की मूर्ति तूने जो कोने में रखी है ना वो और मैं बाजू में खड़ी हूं शादो महाराज आप भैरव की मूर्ति है गंदन का तिलक है मूर्ति के पास खड़े हूँ खड़ा हूँ खड़े हूँ खड़ा हूँ तुझे क्या दिखता है दिखता है? भगत बहुत देखा है माड़ी बहुत देखा है बुआ बहुत देखा है देखते हैं अभी तुम्हारा तुम कितने में हो हमको मूर्ति तो बताया है जगह तो नहीं बताया है ने मूर्ति बताया है जगह तो नहीं बताया है ने देखते हैं अभी क्या है उसमें पावर क्या है देखते हैं साधु मेरा विचार जो है वो उसका जवाब में दूंगा दूंगी दूंगा दूंगी બરોબર એમ કે છે આ નો પાવર તો ઉતારો પડશે અને હજુક જ્ઞાન નથી હજુક જ્ઞાન નથી પાવર એનો ઉતારવો પડશે साधु ने बगा देख लोग क्या है साधु मैं खड़ा हूं मेरे पीछे कोई दिखता है क्या बराबर देख मेरे पीछे कुछ दिखता है एक शकर्ण दो शकर्ण तीन शकर्ण होने आए हुए हैं बोलता है अरे आपके पीछे नाग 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 है नाग नाग है अरे बराबर देख नाग है हाँ नाग है नाग क्या कर रहा है बोले आपके सर के पर ढाल बना हुआ है अरे कितना एक नहीं बरबर देख बरबर देख बराबर देख बोलता है नहीं एक सेकंड दो सेकंड तीन सेकंड होता है दूसरा नाग डाल बनता है अरे आपके पीछे तो दूसरा भी नाग है क्या है नाग है अरे बरसाए तो नहीं है ना नहीं नहीं नाग है नाग है अरे बराबर बर देख नाग है नाग है नाग है, है। करतो करतो बोलो साधु भगत तो ना पगमो फट कर दे क्षमा करो भूल हो गई भगत बोल हो गई, क्षमा करो आप सत्य हो, आपकी बात सत्य भक्ति है आपकी बात सत्या जागरूक है मुझे पता है, आपकी बात मैंने खूब जाना है आपकी बारे में खूब सुना है आपकी बारे में आज मुझे मौका मिला था माँ का दर्शन करने का इसलिए मैंने आज थोड़ी मेरी मन बुद्धि से कसौटी की नहीं आपकी कसौटी में नहीं कर सकता हूं लेकिन कसौटी स्वरूप मैंने वर्तन किया है क्षमा करना मां क्षमा करना हाँ अराध देवी कैसे शुरुशास अनुभव कुछ कारण थी ए, मारा पासे ना ना वास होय हाल बनी रहता होय वोच चिंतन मूर्ति का लीजिए नहीं कि क्या केम नहीं नहीं मैया नहीं मैया नहीं अब जगह हमें नहीं चाहिए आपको मैं समझ गया हूँ भैया नहीं जगह नहीं दिख रहा है अभी हमको मां आपका आशीर्वाद चाहिए ठीक है लेकिन मैंने जो कहा है जो जगह तो निकाल के रहूंगी निकाल के रहूंगा बोलो ऑफ साइड है भगत और मैया तो मैया भगत आपकी पावन भक्ति से मैं आज खुश हूँ बहुत खुश हूँ मैंने रोज सपना में आता है रोज रोज मेरे ज्ञान में सप्ताह में आता है समाधि स्वरूप समाधि स्वरूप कहा है यहाँ खजाना बहुत बड़ा है कहा है इतना तो दिखा है आई है तो, तो बता माँ हमको जगह नहीं देखना है और माँ आशीर्वाद तेरा में साधु को भगत द्वारा से बोल दिया के हे साधु मैं जहाँ करती हूँ वहाँ अंधेरा है अकाल है और वही जगह पे अंदर खजाना है लेकिन जब तक न्याय ना हो जब तक मैं ना कहूँ जब तक कोई प्रसायन आए आए तेरे पास तब तक बोलना नहीं। फरीबाचों साधु ने कैसे? तेरे सपने में आती है, तेरे सपने में आती है समाधि। एक दो तीन नहीं उन्नीस उन्नीस समाधि आती है तेरे पास हाँ मैया हाँ मैया उन्नीस उन्नीस समाधि आती है मेरे पास और तो समाधि कहा है उस समाधि का मुझे ज्ञान नहीं है तो वो समाधि मुझे बताइए ठीक है वो समाधि में बताती हूँ लेकिन मैं जो कहूँ वो करना पड़ेगा हाँ भैया जरूर करूँगा आप जो कहो वो ठीक है तो चाल में निशान करती हो निशान बनाती हो यहाँ उन्नीस समाधि है एक दो तीन ने उन्नीस समाधि है और समाधि का प्रश्न में जागृत करती हूँ समाधि तो नहीं है जागृत बने हुए से समाधि लिंग में शिव का लिंग में लिंग में, में भक्ति में लिंग है वो समाधि है समाधि है और देख दूसरी बात बताती हूँ मैं थोड़ा आगे चाल वहाँ साक्षात रूप में संत की समाधि है वहां तो खोल पांच फुट में निकालती हो संत को अब दो आदमी को बुला के बेहद ने बोला ही नहीं आश्रमती बेहद जी ने बोला ही नहीं समाधि के बताओ छू अग्नि शिवाय नहीं विस्मी जा

जिसने बताई है मुझे मेरी और कान पहचान मुझे आज यहाँ से निकाल रही है आत्मा कौन है कौन पिलाजे कौन कौन पिलाजे कौन है वो जाने जगाते है कौन जगाना है कौन जगाना है भक्ति ने जागते ने सुराने जगाती है वो जो सच में आई है आत्मा सच में जागृत बनी है वो शक्ति वो जगाती है मुझे हे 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 देव योग कौन सा है आवाज आती है योग कलयुग है हे मैं रामा अवतार से अपवन में हूँ मैं रामा अवतार से तपोवन में हूँ मुझे तपोवन में रहने दो मुझे के बाहर नहीं आना है हाँ धन्यता है आपका भगत की धन्यता है संत सुरा ने सुरा मनानी बात हो संत बोले यानी सुरता जागृत करे संत बोले यानी सुरता जागृत करे

आपकी आपके हम रामा अवतार से है रामा अवतार से है मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ मैं कुछ बता नहीं सकता हूँ पर आप आत्मा हो उतना मुझे ज्ञान है कि आप आत्मा हो आपके पास लैया है आपके पास आत्मा है आप आत्मा हो अंश धारन है कि वंश धारन है पता नहीं अंश धारन है वंश धारन है पता नहीं बरोबर समता ने याद रखियो और रखियो काया ने कर्म ने बदलेला वाली बात से धर्म ने युग ने तुम्हारा जीवन ने बदला वाली बात से સત્યની વાત છે આવા ભાવન જેવી વાત નથી કોઈ કથા નથી હકીકત કરવાની તમન્ના રાખું છું હકીકત બનાવવાની શક્તિ રાખે છે અને હાથી પેરના હાથા ભક્તની ની હોય તો કમ્પ્લીટ પાખર નિરાધારી દે ઉપમાંથી બગાસુર નહીં આકાશુર આવવા જોઈએ બગાસુર આવે